क्या आपने कभी सोचा है खौलते तेल में हाथ से पकोड़े तलने वाले अक्सर गर्म तेल में हाथ डालकर पकोड़ों को कैसे निकाल लेते हैं? आइए जानते हैं। दरअसल जब ये खौलते तेल से पकोड़ों को निकालते हैं तो इसके पीछे होता है प्रैक्टिस और साइंस। इस चमत्कार को करने के लिए ये सालों प्रैक्टिस करते हैं और इसके पीछे की साइंस होती है तेल और पानी। अगर आप तेल और पानी को मिलाने की कोशिश करोगे तो वो मिलेगा ही नहीं। इसी ट्रिक का यूज करके ये दुकानदार गर्म तेल से पकोड़ों को निकालने से पहले अपने हाथों को ठंडे पानी में डाल देते हैं और फिर तुरंत ही गर्म तेल से पकोड़ों को निकाल देते हैं, जिससे कि इनका हाथ नहीं जलता।